Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students of class 6. Today is 13 July 2020 and Monday. Now class 6, I have a new poem today, The Old Brown Horse. This poem has been written by W.F. Holmes. The message of this poem is that when your time passed, your value gets down and you become alone in this busy world just wishing for some gentle words. Now students, I am reading this poem with Urdu translation. The old brown horse looks over the fence. Bura bure rang ka ghora paar ke upar se dekhta hai in a very sort of way, ek thaki hui halat mein. He seems to be saying to all who pass, वो ऐसा महसूस होता है कह रहा हो तमाम गुजरने वालों से, well folk I have had my day, अच्छा लोगों मैं अपने दिन गुजार चुका हूँ. I am simply watching the world go by, मैं सिर्फ दुनिया को अपने सामने से गुजरता देख रहा हूँ. And nobody seems to mind, और कोई बुरा मनाता नज़र नहीं आता, as they are dashing past in their motor car, जबकि वो लोग अपनी शानदार गाड़ियों में गुजरते जा रहे हैं मेरे सामने से. A horse who is lame and half blind, एक ऐसा घोड़ा जो लंगड़ा और आधा नाबीना है. The old brown horse has a shaggy coat, और भूरे रंग के घोड़े के लंबे लंबे उलझे बाल हैं. But once he was young and trim, लेकिन कभी वो जवान और सेहतमंद था. And he used to trot through the woods and lane, और वो आदि था दौड़ने का जंगलों और गलियों में. With the man who was fond of him, उस आदमी के साथ जिसको उसका शौक़ था. But his master rides in a motor car, लेकिन अब उसका मालिक मोटर गाड़ी चलाता है. And it makes him feel quite sad, और ये बात उसको काफ़ी अफसरदा कर देती है. When he thinks of the days that he used to be, जब वो सोचता है उन दिनों के बारे में जब वो आदि था. And all of the time they had, और उस तमाम वक्त का जो उन्होंने गुजारे. Sometimes a friendly soul will stop, बाज़ औक़ात दोस्ताना मिजाज रखने वाला कोई रुक जाएगा. Near the fence where the tired old head, बाढ़ के नज़दीक जहाँ थका हुआ बूढ़ा सर. Sometimes rest wearily on the topmost bar, थके हुए अंदाज में सबसे ऊपर वाली सलाह पर निगाह करता है. एंड अ फ्रेंडली वर्ड इज सेड, और एक दोस्ताना बात कही जाती है. देन द ओल्ड ब्राउन हॉर्स गिव्स अ लिटिल साय, और फिर बूढ़ा भूरे रंग का घोड़ा हल्की सी आह भरता है. एज ही फील्स काइंडली टच, जब वो मुशफिकाना लम्स को महसूस करता है. Off a hand on his mane and his shaggy coat, एक हाथ के अपनी अयाल पर और अपने लंबे और उलझे बालों पर. And he doesn't mind so much, और वो बुरा नहीं मनाता है. So if you pass by the field one day, लिहाजा अगर आप किसी दिन खेत से गुजरें. Just stop for a word or two, तो बस एक या दो बात करने के लिए रुक जाएं. With the old brown horse who was once as young, बूढ़े भूरे रंग के घोड़े के साथ जो कभी जवान था. And as full of life as you, और ज़िंदगी से इस तरह भरपूर था जैसे आप. He will love the touch of your soft young hands, वो आपके नरम नौखेज हाथों के लम्स को बहुत पसंद करेगा. As I know he will seem to say, और मैं जानता हूँ वो ये कहता हुआ मालूम होगा. Oh thank you friend for the kindly thought, ओ तुम्हारा शुक्रिया दोस्त इस मुशफिकाना सोच पर. फॉर अ हॉर्स हु हैज़ हैड हिज डे, एक ऐसे घोड़े के लिए जिसका अच्छा वक्त गुजर चुका है. ओके स्टूडेंट्स, मेक द टाइटल पेज ऑफ दिस पोयम एंड डू वन पेज राइटिंग फ्रॉम दिस पोयम. टिल देन अल्लाह हाफिज़.